हेलो दोस्तों, आज के इस न्यू ब्लॉग में आप सभी को स्वागत है। आज हम सफ़र करने वाले हैं ट्रेन से, जो कि आप सभी को मज़ा कराते हुए चलेंगे कॉलेज। और चलते हैं। हम पहुंच गए हाजीपुर। गली से जा रहे हैं क्योंकि उधर धूप है। हमको जाना है गांधी चौक, वहां से टोटो पकड़ना है। आखिरकार हम टोटो पकड़ ही लिए हैं, आप लोग देख सकते हैं। और भाई साहब टोटो पकड़ लिए, देख लीजिए भाई साहब चला रहे हैं टोटो। और हमको जाना है स्टेशन, और स्टेशन जाने हमको 5 मिनट लगेगा यहाँ से, देख सकते हैं। और हमारे टोटो जो है दम रफ्तार चली रही है। और हमारा स्टेशन बस आने वाली है, देखिए आ चुका है। ये हाजीपुर स्टेशन है, पूरा अभी बन रहा है, पूरा देख सकते हैं। अभी 2026 से बनकर तैयार होगा पूरा हाजीपुर स्टेशन, आप लोग देख सकते हैं। हमको जाना है अंदर। हम लोग अंदर प्लेटफॉर्म पर आ चुके हैं। और हमारी ट्रेन जो है आधा घंटा अभी लेट है, इसलिए हम अभी यहाँ पे वेट करेंगे। दिखाते हैं पूरा हाजीपुर का लुक, आप लोग देख सकते हैं। पूरा हाजीपुर का लुक दिखाते हैं, देख लीजिए। यही हमारे हाजीपुर जंक्शन है, और यहीं से हमारी और हमारी ट्रेन कुछ देर में आने वाले हैं। अलाउंस हो गया है और हम आगे की ओर जा रहे हैं, क्योंकि पीछे खाली नहीं रहता सीट। हमको आगे जाकर पकड़ना होगा ट्रेन, इसलिए हम सबसे आगे जा रहे हैं, आगे की ओर जा रहे हैं, आप लोग देख सकते हैं। और यही प्लेटफार्म पर हमारे ट्रेन जो है आने वाले हैं, देख सकते हैं। इसी प्लेटफार्म पर ये पूरा हाजीपुर का लुक है, आप लोग देख सकते हैं। हम लोग देख सकते हैं, इतना गर्मी है यार, ब्राइटनेस कम कर दो। बैठ चुके हैं ट्रेन पर। हमारी ट्रेन जो है खुल चुकी है हाजीपुर जंक्शन से, देख सकते हैं। पूरा हाजीपुर का लुक है पीछे, पूरा आप लोग देख सकते हैं, पूरा हाजीपुर का लुक है। और हमारी ट्रेन धीरे धीरे रफ्तार चल रहा है, और हमको सिर्फ 45 मिनट में महनार छोड़ देगा। इस ट्रेन सुपर फास्ट है, जन सेवा एक्सप्रेस है, आप लोग देख सकते हैं। और रफ्तार पर रफ्तार बढ़ा चुका है ट्रेन, देख सकते हैं। हमारी ट्रेन दाम रफ्तार पर आ चुका है, देख लीजिए। दास जा रहा है। हम लोग जा रहे हैं कॉलेज। हमारी ट्रेन जो है अब आगे की ओर जा चुका है। ऊपर जो देख रहे हैं मुजफ्फरपुर हाजीपुर। दोस्तों, हमारी ट्रेन जो है देसरी पहुंच चुकी है। और यहाँ से बस एक स्टेशन बाद हमारे स्टेशन आने वाला है महनार, जो कि आप लोग देख सकते हैं। पूरा देसरी है। देसरी में स्टेशन तो कुछ खास नहीं है, लेकिन फिर भी रुकता है यहाँ पे, क्योंकि यहाँ पर कुछ ज़्यादा ही लोग यहाँ पर इसे चढ़ते हैं उतरते हैं, इसलिए रुकते हैं। क्योंकि कोई खास स्टेशन नहीं, आप लोग देख सकते हैं। पूरा चौड़ में है पूरा देसरी स्टेशन। आखिरकार हम महनार पहुंच गए हैं, देख सकते हैं। पूरा महनार स्टेशन है, और यहाँ से पूरा ट्रेन का लुक आप लोग देख सकते हैं पीछे। और हम आगे की ओर जा रहे हैं, क्योंकि कॉलेज आने ही वाला है, देख सकते हैं। हम प्लेटफार्म पर चल रहे हैं, देख सकते हैं। और उधर हमारी ट्रेन जो है पीछे लगी हुई है, और हम जा रहे हैं कॉलेज की ओर, आप लोग देख सकते हैं। देखिए पूरा महनार स्टेशन का सीन है, आप लोग देख ही रहे हो। कसू दृष्टि से तो बढ़िया स्टेशन है, फिर भी साफ़ सुथरा के मामले में अच्छा स्टेशन है। दोस्तों, हम जो है कॉलेज पहुंच चुके हैं, एग्ज़ाम ही दे चुके हैं। और आज की इस ब्लॉग को यहीं पर ख़त्म करते हैं। आप लोगों को अगर वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा हो तो लाइक कर दे, कमेंट भी कर दे, और शेयर भी कर दे।